शक्तिशाली भूकंप रे थरिला ईरान रे शक्तिशाली भूमिकंप। तेबे भूमिकंपटी तेहरान निकटवर्ती सेमेनान रु प्राय 35 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम रे केंद्रीय ईरान रे अनुभूत होइथिला। आउ एही भूमिकंप युद्धग्रस्त अंचलर लोकंक मध्य रे आतंक सृष्टि करिथिला। तेबे कुहा जाय जे ईरान सेना द्वारा परिचालित सेमनान स्पेस सेंटर एवं सेमनान मिसाइल कॉम्प्लेक्स सेमनान रे अवस्थित एही अंचल रे भूकंप कंपन अनुभूत होइथिला। इस्राएल मध्य एही अंचल को मिसाइल द्वारा आक्रमण करुछि। गोटिए पटे लोक माने युद्ध एवं भूमिकंपर भय रे रहुछंती। प्रकृत रे इस्राएल एवं ईरान परस्पर उपरे लगातार मिसाइल द्वारा आक्रमण करुछंती। इस्राएली आक्रमण रे ए पर्यंत ईरान रे 600 रु अधिक लोक प्राण हराइछंती। तेबे आज राति रे मध्य दुई देश मध्य रे आक्रमण जारी रहिछि। तेबे एठी आपनको कहि रखुछु जे ईरान एक भूमिकंप प्रवण अंचल आउ एही देश आल्पाइन हिमालय भूकंप वलय रे अवस्थित। एहार जटिल भूकंपीय परिवेश जोगु भूकंप घटना साधारण रही। तेबे ईरान रे साधारणतः प्रतिवर्ष 2100 भूमिकंप अनुभूत हुए। एसहित ईरान पर शनिवार अर्थात आज सकाळे ताजिकिस्तान राजधानी दुशानबेर रे मध्य भूमिकंप झटका अनुभूत होइतला। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी अनुसार भूमिकंपर तीव्रता रिक्टर स्केल रे 4.0 रेकर्ड करा जायछि। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज़रूम।